ये है बच्चों लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। लायन, लायन मीन्स शेर। ये है बच्चों टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। टाइगर, टाइगर मीन्स बाघ। टाइगर, टाइगर मीन्स बाघ। यह बच्चों जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में जेब्रा कहते हैं। जेब्रा। यह बच्चों मंकी। मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। मंकी, मंकी मीन्स बंदर। यह बच्चों उल्फ। उल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। उल्फ, उल्फ मीन्स भेड़िया। यह है बच्चों रैबिट। रैबिट को हिंदी में खरगोश कहते हैं। रैबिट, रैबिट मीन्स खरगोश। यह है बच्चों हाइना। हाइना को हिंदी में लकड़बग्घा कहते हैं। हाइना, हाइना मीन्स लकड़बग्घा। यह है बच्चों बियर। बियर को हिंदी में भालू कहते हैं। बियर, बियर मीन्स भालू। यह है बच्चों गोरीला। गोरीला को हिंदी में गोरीला कहते हैं। गोरीला, गोरीला मीन्स गोरीला।